एक रेलवे स्टेशन पर एक ट्रेन कई दिनों से रुकी हुई थी। एक बड़ा तोता उस पर अपना घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है और कुछ दिनों में अंडे से बच्चे निकलते हैं। तोता खुश था। एक दिन तोता दाना लेने जाता है, तभी अचानक ट्रेन चल पड़ती है और काफी दूर निकल जाती है। जब तोता आता तो देखता है कि ट्रेन वहां नहीं होती है। तोता अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगता है। ट्रेन जा चुकी थी। तोता उदास एक पेड़ पर बैठी होती है। तभी वही ट्रेन उसी स्टेशन पर वापस आई। तोता खुश हो गई और फिर तोता ने अपना घोंसला पेड़ पर बना लिया और फिर तोता रोने लगी। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।